आज सुबह होते ही मेरी दुकान पे आई MG हेक्टर। कस्टमर को एक टायर डलाना था। कस्टमर ने परचेज़ करा आपको गुडियर टायर में आपको गारंटी वगैरह अच्छी मिल जाती है। गारंटी वगैरह जैसे तो बोले क्या, आपको अनकंडीशनल 3 साल और 40% माल तलक अनकंडीशनल गारंटी, कड़िया फड़िया टायर 4 टुकड़े भी हो जाए वो भी क्लेम मिल जाता है। तो हम लोग ने कस्टमर को वो सजेस्ट करा। आप देख रहे हैं मशीन के द्वारा टायर कैसे उतारे जाते हैं। 215, 60, 55, 18 MG हेक्टर का साइज़ है ये।